600 रुपये अरे मत पैसा ये 600 रुपये 700 रुपये 700 रुपये बोलो 700 रुपये 700 रुपये 700 रुपये हाँ बोलो बोलो 400 500 रुपये 500 रुपये 400 रुपये 500 400 रुपये अरे बस बोलो 500 600 700 700 800 800 रुपये 800 रुपये 800 रुपये 300 रुपये 350 रुपये 350 रुपये हाँ पूछ चाहते भाई आप थोड़े बोलो 800 900 रुपये 900 रुपये खत्म क्या पकड़ बोलो क्या पकड़ बोलो बोलो 600 रुपये 700 रुपये 700 800 रुपये 800 रुपये 800 रुपये 800 रुपये होंगे 800 रुपये 800 रुपये बोलो क्या पकड़ बोलो 250 रुपये बोलो 250 रुपये 250 रुपये 250 रुपये 250 रुपये 250 रुपये 250 रुपये 300 रुपये 300 रुपये 300 रुपये 300 रुपये 450 रुपये 500 रुपये 600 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 हाँ बोलो बोलो 700 800 800 रुपये 900 रुपये 900 रुपये 900 रुपये बोलो 900 रुपये 900 रुपये 900 रुपये 900 रुपये 600 रुपये 600 रुपये 600 रुपये ये वाले मीडियम आइए बोलिए पेनिशन दे बोलो 400 500 600 600 रुपये 600 रुपये 650 रुपये 650 मंगो 650 रुपये 650 रुपये 650 रुपये पैसा है स्पेशल बोलो 500 600 700 800 बोलो 800 रुपये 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 600 रुपये 600 रुपये 600 रुपये ऐसा देखो उधर बच्चों खाली कलर कलर 650 रुपये 650 रुपये 650 रुपये 650 रुपये 650 भाई बोलो बोलो 500 600 700 800 800 रुपये 800 रुपये 800 रुपये 800 रुपये 800 रुपये 15 होता है बोलो 500 रुपये बोलो 300 400 400 400 400 रुपये 400 रुपये
बोलो 400 रुपये 400 रुपये 400 400 रुपये 300 रुपये 400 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 500 रुपये 500 रुपये 500 रुपये 500 रुपये 400 रुपये 400 रुपये 400 रुपये 400 रुपये